तो दोस्तों आज हम बताने वाले हैं भगवान भीमा शंकर के मंदिर का एक छोटा सा स्टोरी, जिसे हमसे आपसे यह स्टोरी अनभिज्ञ रहा और कैसे यहाँ पर भगवान भोलेनाथ का निवास स्थान भीमा शंकर के नाम से जाना जाने लगा। तो आइए इस स्टोरी को ध्यानपूर्वक सुनते हैं और अपने दोस्तों में भी शेयर जरूर करेंगे। रावण का भाई कुंभकर्ण की मुलाकात एक पर्वत पर करकटी नामक महिला से हुई। करकटी बहुत ही सुंदर थी। कुंभकर्ण उसके रूप देखकर बहुत मोहित हो गया और उसने करकटी से विवाह कर लिया। करकटी ने एक पुत्र को जन्म दिया, उसका नाम भीमा रखा गया। पुत्र के जन्म के बाद कुंभकर्ण वापस लंका चला गया, मगर करकटी उसके साथ लंका नहीं गई और उसी पर्वत पर रहने लगी। कुंभकर्ण के वध के बाद करकटी ने फैसला लिया कि एक दिन वो अपने पुत्र को कुंभकर्ण के वध का बदला लेने के लिए शक्तिशाली बनाएगी। समय बीतता गया, भीम जवान हो चुका था। एक दिन करकटी ने भीम को उसके पिता की मृत्यु की कहानी सुनाई। पिता ने मृत्यु का सच सुनकर भीम ने फैसला लिया कि वो पिता के मृत्यु का बदला अवश्य लेगा। भीम ने घोर तपस्या की और ब्रह्मा जी से सबसे शक्तिशाली होने का वरदान प्राप्त किया। कामरूप देश के राजा सुदक्षिण भगवान शिव के परम भक्त थे। जब भीम को इस बात की भनक लगी तो उसने सुदक्षिण पर आक्रमण किया। सुदक्षिण को युद्ध में हराकर भीम ने राजा को बंदी बनाकर कारागार में डाल दिया। राजा सुदक्षिण ने कारागार में शिवलिंग की स्थापना की और नित्य भगवान शिव जी की पूजा करने लगा। राजा सुदक्षिण ने कारागार में बंद अन्य कैदी को शिव की महिमा का महत्व बताया। अन्य कैदी भी शिव जी के भक्त हो गए और उनकी पूजा करने लगे। भीम को इस बात की भनक लगी तो वह क्रोधित हो गया और उसी समय भीम ने राजा सुदक्षिण को मारने का निर्णय लिया। कारागार में पहुंचकर जैसे ही भीम ने राजा का वध करने के लिए तलवार उठाई, तभी शिवलिंग से शिव जी प्रकट हो गए। भगवान शिव ने युद्ध में भीम को पराजित कर उसका वध कर दिया। भीम के वध के बाद ऋषि मुनियों और देवताओं ने भगवान भोलेनाथ को हमेशा के लिए वहां स्थापित होने के लिए मनाया और शिव जी उसी स्थान पर शिवलिंग के रूप में स्थापित हो गए। इस स्थान पर भीम और भगवान भोलेनाथ का युद्ध हुआ था, इसलिए यह स्थान भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग के नाम से विख्यात हुआ। तो दोस्तों, भीमा शंकर के यह स्टोरी आपको कैसी लगी तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। जय भोलेनाथ, जय महाकाल।